Hello. Hi. Hi. So basically, we are back with another podcast session, and in this session, I want to give you certain tips and tricks based on our experience. And these tips and tricks will be about how to handle corporate event shoots, because in the last 10-11 years we have done thousands of event shoots, and based on the things that we have faced, the challenges that we have faced, so I want to give you some suggestions, tips which you can implement in your future assignments, and also some tips Vidushi you can share. I can share regarding post-production. हाँ. So definitely. तो basically हमारा फंडा ये है कि जो हमने face किया है उससे हम जो सीखे हैं वो आपको download देना है. तो without wasting further time, let's get started. Number one, I want to talk about the list of equipments. आप लोग shoot में जाते हैं, so you know there's a checklist that okay we have to carry these many cameras, tripod, lenses, mic, transmitters, mixer, you know, everything. So जो आपको brief मिला है, based on that आप carry करेंगे, but always be prepared for the surprise elements. Right. For example, stage में बोला है there will be 3 speakers, but think about it, there can be 5, because events nothing is planned. Although they try to plan everything, but always there are surprise elements. Okay, same applies for the lenses, you know, a super wide lens. Maybe you'll have to take a group photograph with very limited space. So think of the impossible. Next thing, when you're going for the shoot, always mark your bags, equipments. There should be some code using a marker or something, because right. there's a possibility event mein aurpi party aati hai. Yeah, this is very important regarding your safety of equipments. You have to, you know, safeguard your equipments because there are whole lot of people in the events and इसी तरह से कोई mix-up ना हो and then you know after event वो regret ना हो, so it's better to you know have correct, safety correct. First hand correct. And आपका कितना भी बड़ा क्रू हो, एक बंदे को आप इक्विपमेंट्स के पास रखिए, क्योंकि इट्स नॉट लाइक कि कोई डेलिबरेटली करेगा, यू नो एवरीबडी कम्स फ्रॉम गुड फैमिली, बट कभी कभी हो जाता है मिक्सअप, यू नो, बिकॉज देयर आर सेम टाइप ऑफ बैग, सेम टाइप्स ऑफ कैमरा, यू नो गियर, सेम बैटरी, सो बैटरी में तो कोई डिफरेंशिएशन है नहीं. फॉर एग्जांपल, इट्स अ स्मॉल थिंग, बट ऑब्वियसली करेक्ट, इट डेफिनेटली मैटर्स. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. And then coming to the type of shots, जब आप shots लेंगे तो always try to take variety of shots. For example, a particular shot, एक booth है, तो booth को ही आप you know try to take 3-4 angles, you know. Right. And also the type of focal length, try to take 3-4 varieties, wide low, mid low, tight short low. Because this is something that will add value जब आप editing table पर बैठोगे. आपका पूरा video ना तो wide shot से बन सकता है. It's a mix up of all the shots, all variations. For example, कोई speaker on stage है, so you are taking you know a wider angle, you are taking an audience perspective, you are taking कि speaker के you know shoulder के end से एक हमें एक audience का वो मिले view. And this way, this kind of variety is needed for an event video editing, because events you can play around creativity, right? So that's how you know lenses helps. If we carry a good set of lenses, prime lenses, faster lenses, so this you know gives you a more correct flexibility to cover up different kinds of shots and have a variety. Correct, correct. And in the event, you know, when your crew is performing, you know, there's a possibility there will be some members from other, you know, companies as well. So always make sure ki aap unka view kharab to nahi kar rahe, right? So because nobody wants to shout in the middle of the event. So, you know, the atmosphere is different. So aapko khud hi thoda sa
पोलाइट होना पड़ेगा, थोड़ा कॉशियस होना पड़ेगा कि आप दूसरे की लाइन ऑफ साइट खराब नहीं कर रहे हो. राइट नाउ आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट दी टाइप ऑफ माइक यू विल बी यूजिंग. माइक का मैं ये बोलूँगा कि आप रिस्ट्रिक्ट मत रहना कि यू नो आई वॉन्ट टू यूज़ ओनली दिस टाइप ऑफ वायरलेस सिस्टम और आई विल बी यूजिंग ओनली शॉटगन माइक और आई विल बी यूजिंग हैंड हेल्ड माइक. आपको बहुत डायनेमिक होना पड़ेगा और यू नो फास्ट डिसीजन लेने पड़ेंगे क्योंकि साउंड के मामले में अगर आप पब्लिक ओपिनियन ले रहे हैं गेस्ट की, तो गेस्ट अगर बहुत यू नो थोड़े रिजिड हैं या क्विक मूविंग हैं तो उनको आप हैंड हेल्ड माइक से ही ले सकते हो. अगर वो पोलाइट हैं, एडजस्टिंग है, देन यू कैन यू नो यू हैव टाइम टू सेट अ ट्रांसमीटर कॉलर माइक. ओके सपोज दे आर फार अवे, ओके एंड इट्स अ ग्रुप डिस्कशन, यू डोंट हैव टाइम, देन यू हैव टू मैनेज यूजिंग अ गुड शॉटगन माइक. ओके सो ऑलवेज बी फ्लेक्सिबल बिटवीन हैंड हेल्ड, ट्रांसमीटर बेस्ड और यू नो लैपल बेस्ड और शॉटगन बेस्ड माइक. और यू मे ऑल्सो रिक्वायर अ Zoom recorder at times. Okay, for example, you're recording three people speaker session, three different transmitters, and all of a sudden, you know, three more speakers come. So how you know manage? So आप एक Zoom का device वहाँ पे आप connect कर दो. You know, independent sound record करो. So be very flexible and quick in decision making. So this will always help you. You know. It will save your back. Also, I will suggest कि जो आजकल मॉडर्न माइक्स आ रहे हैं, चाहे डी जे आई के हों या गोडॉक्स के हों या यू नो देर आर सर्टेन मोर कंपनी, सो उसमें एक इंडिपेंडेंट रिकॉर्डिंग भी होती है ट्रांसमीटर के अंदर. सो ऑलवेज यूज़ दैट यू नो, क्योंकि कई बार क्या होता है मल्टीपल इक्विपमेंट्स लगे होते हैं, इंटरफेरेंस आता है और आपकी साउंड ख़राब हो सकती है. मतलब आप भी मत सोचो कि 100 में से एक इवेंट में होगा, लेकिन एक इवेंट ख़राब हो गया देन यू आर गॉन, यू नो दैट क्लाइंट इज़ गॉन, योर रेफरल्स, फ्यूचर रेफरल्स आर गॉन. सो आप इंडिपेंडेंट साउंड भी रिकॉर्ड करिए, ट्रांसमीटर में ऑप्शन है. ऑलवेज हैव अ बैकअप, बैकअप ऑफ अ बैकअप. नाउ कमिंग टू लाइट्स, यू नो यस यू शुड कैरी लाइट, बट इवेंट के सिनेरियो में जनरली यू नो यू विल नॉट गेट दैट मच फ्लेक्सिबिलिटी टू यूज़ योर लाइट्स. ओके सो माई एडवाइज इज यूज़ ए फास्ट लेंस, एनी लेंस विद अपर्चर बिटवीन 1.8, 1.4, 1.2, बिकॉज वेन यू आर यूजिंग अ फास्ट लेंस आपकी लाइट प्रॉब्लम सॉर्टेड है, चाहे वो कैसी भी स्टेज की लेन हो या जहाँ पे ऑडियंस बैठा है, तो आप यू नो आराम से उसको खींच दोगे, 1.4 अपर्चर में खींच दोगे, 1.8 में खींच दोगे और आपको बहुत अच्छी डिटेलिंग मिलेगी. और वही आपका लेंस अगर यू नो 2.8 प्लस वाली कैटेगरी में है तो वो बगैर लाइट के वो चमकेगा नहीं. राइट एंड लाइट क्योंकि इवेंट है तो वो एनवायरनमेंट कंट्रोल्ड है ऑब्वियसली, बट हमें एम्पल स्पेस नहीं मिलेगा कि यू नो कहाँ से हमें लाइट यू नो बहुत हार्श भी नहीं देनी चाहिए. यू नो लाइट शुड बी ऑलवेज सॉफ्ट अगर किसी सब्जेक्ट पे देना है, ऑब्वियसली वहाँ पे ऑडियंस है, पर्सन्स हैं, सो वहाँ पे उतना स्पेस नहीं होता. तो दैट्स वाई इट्स बेटर, इट्स एडवाइजेबल टू यूज़ यू नो जो हमने अपने एक्सपीरियंस से सीखा है. So it's better to use fast lenses so that this light thing is you know it's sorted. Also अगर आप असिस्टेंट के थ्रू लाइट भी यूज़ करते हो तो वो इवेंट के बीच में लाइट को लेके इधर से उधर भागना, इट्स ह्यूज डिस्ट्रैक्शन. इवेंट की मैनेजमेंट आपको क्वेश्चन कर सकती है, आपको शायद रोक भी दे करने से, यू नो इट्स ह्यूज डिस्ट्रैक्शन. सो जस्ट कीप दिस इन माइंड. राइट एंड ऑलवेज कैरी good memory cards. You know, if you're using a Sony camera, go for proper Sony SD cards. I know they are expensive, but they are very, very reliable. They वो break नहीं करेंगे, वो आपका data corrupt नहीं होगा. Right? So use proper cards. And after the event, you know,
मेक श्योर आप सारे कार्ड्स अपने प्रॉपरली एक जगह रखें, कोई मिक्सअप ना हो. एंड वंस यू रीच बैक टू योर ऑफिस, फर्स्ट थिंग यू शुड डू इज टेक द बैकअप. सो दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. सो ये कुछ सजेशंस हैं, एनीथिंग एल्स विदुषी यू वांट टू टॉक अबाउट? दैट्स ऑल. लाइक मैंने जैसे बोला कि शॉर्ट्स में काफ़ी क्रिएटिविटी चाहिए, वेरिएशंस चाहिए. एंड ऑब्वियसली टू कॉम्प्लीमेंट द शॉर्ट्स वी हैव टू हैव अ गुड म्यूजिक ट्रैक, डिपेंडिंग कि कॉर्पोरेट इवेंट है, किस तरह का इवेंट है, राइट? सो वी हैव टू हैव अ गुड म्यूजिक ट्रैक टू कॉम्प्लीमेंट ऑल दी शॉर्ट्स वी आर यूजिंग टू मेक इट लुक लाइक अ गुड वीडियो. सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स. We'll be back with our next podcast session very soon, and we'll discuss something important over there. Yeah. See you guys next time.